नमस्कार दोस्तों, सुबह का मौसम है और आज 4 तारीख है जनवरी की। और मेरा ये दूसरा वीडियो है इस चैनल के लिए। और ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ अपने बजीज़ बर्ड के लिए बना रहा हूँ। बजीज़ बर्ड जो है मेरा एक पेयर है, उसने बच्चे दिए थे, अंडे में से उनके बच्चे निकले थे। और आज मैं देख रहा हूँ कि 1 महीना हो गया और वो मटकी से बाहर आना उन्होंने स्टार्ट कर दिया है। तो आज मैं उनको सबको मटकी से बाहर निकाल दूँगा। तो उसी के रिगार्डिंग मैंने ये वीडियो बनाया। और मैं इस वीडियो के लिए भी एक बात बोलूँगा कि भाई प्लीज़ मेरे नए चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करो और बेल का बटन भी दबा दो, क्योंकि मैं अब नए वीडियो डालता रहूँगा और आप लोगों को मिलते रहेंगे। तो मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरा थोड़ा सहयोग दें। दोस्तों, ये जो आपको दिख रहा है वाइट कलर का वाइड में स्प्लिट आई, ये मेरा मेल है ये। और इसकी जो फीमेल है मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। वो इस मटकी के अंदर बैठी है। इसके 4 बच्चे हैं। इसकी फीमेल ने एक्चुअली, इसकी फीमेल देखो आपको दिख रही होगी, वो पीछे की साइड जो बैठी है। इसकी फीमेल ने दिए थे 8 अंडे। तो 8 में से 4 बच्चे ही बचे हैं, बाकी 4 मर गए थे। और ये 4 बच्चे आज 1 महीने से 1 महीना 1 दिन के हो गए। तो आज ये इनको सबको मैं मटकी से बाहर निकाल दूंगा। एक्चुअली मटकी से बाहर तो आते हैं, लेकिन मैं आज इनको प्रॉपर बाहर निकाल दूंगा, क्योंकि इसके अंदर जो मेरी फीमेल बैठी हुई है वो हीट पे आ गई है और वो ब्रीड कर रही है। और ये मेरा इसका मेल है। और मेरा एक पेयर ये है, ये मटकी के अंदर जो बैठी है ये मादी, ये मटकी के अंदर मैं आपको दिखा दूँ, ये मटकी के अंदर बैठी है। इसका मेल जो है ये है वाइल्ड ग्रीन कलर का है, इसका ये रहा, ठीक है। और ये मेरा एक वाइल्ड मेल है ग्रीन। और इसकी जो मादी है वो ये है, इसका जो पेयर है ये वाला, ये वाइल्ड में, ठीक है। तो आज मैं इन बच्चों को, इन वालों को मटकी से बाहर निकाल दूंगा बिल्कुल, क्योंकि ये बिल्कुल हो गए हैं, तैयार हो गए हैं बिल्कुल, ठीक है दोस्तों। ओके। और दोस्तों देखो, ये चारों बच्चे आज बाहर आ गए हैं। मटकी से मैंने इनको बाहर निकाल दिया है। ये चारों बच्चे हैं, ये चारों के चारों बच्चे हैं। देखो आप देख सकते हो कितने प्यारे लग रहे हैं। 1 महीने के बच्चे हैं, बिल्कुल ही 1 महीने 1 दिन के ये चारों, ठीक है। इनके जो माँ बाप हैं वो है नीचे जो दिख रहे हैं आपको, वो इनके माँ बाप हैं नीचे। हाँ, और ये चारों बच्चे हैं, देखो ये आज निकले पहली बार मटकी से, पूरे चारों एक साथ बाहर, ठीक है। मेरा वीडियो को लाइक करो, शेयर करो भाइयों, ठीक है। और सब्सक्राइब भी कर लेना चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। अभी मैं पहली बार वीडियो बना रहा हूँ, तो इतना कुछ खास नहीं है मेरा वीडियो, लेकिन आप लोग अगर मुझे सपोर्ट करोगे तो शायद ये बहुत खास हो जाए, ठीक है। धन्यवाद भाइयों।